यार भाई, ये दुनिया भी कितनी अजीब है ना। जीते जी इंसान की कदर नहीं करते, और जब वो चला जाता है तो उसको याद करके रोते हैं। हाँ भाई यार, किसी ने कितना सही कहा है ना यार। जिंदा रहते कोई 2 मिनट मेरे पास नहीं बैठा, और आज सब मेरे पास बैठे जा रहे थे, एक तोहफा तक नहीं दिया किसी ने मुझे आज तक। और आज सब फूल पे फूल दिए जा रहे थे, एक हाथ को तरस गए हम किसी के, और आज कंधों पे कंधे दिए जा रहे थे, 2 कदम तक साथ चलने को तैयार नहीं था कोई। और आज काफिले बन साथ चल रहे थे। आज पता चला मुझे कि ये मौत कितनी हसीन होती है। हम वक्त हम तो यूं ही जिए जा रहे थे।